इस वीडियो में हम इंडक्शन फर्नेस के बारे में जानकारी देखेंगे। सामान्य भट्टी जो है नाइक्रोम फिलामेंट वाली होती है, हीटिंग सिस्टम पे काम करती है। उनमें धातु को पिघालने के लिए बहुत समय पहले, पर्याप्त समय पहले जो है हीटर ऑन कर दिए जाते हैं। पहले भट्टी गर्म होती है, फिर इंदर का जगह गर्म होती है, फिर उसमें पिघलने वाला आप रॉ मटेरियल डालेंगे। उसके पश्चात जो है धातु पिघलेगी और धातु पिघल के जब बाहर निकाल लेंगे उसके बाद भी जो है काफ़ी समय तक गर्मी जो है भट्टी ठंडा होने में बहुत समय लगता है, ऊर्जा व्यर्थ जाती है। इस कारण आजकल जो है इंडक्शन फर्नेस का प्रयोग किया जाता है। इंडक्शन फर्नेस में एक कॉयल होती है, उस कॉयल में जो है प्रेरण के सिद्धांत पर जो है अंदर रखे हुए धातु के अंदर बिजली पैदा होती है और इस कारण एडी करंट प्रवाहित होता है धातु में से और धातु गर्म होके खुद ही पिघल जाती है। अर्थात इसमें भट्टी गर्म नहीं होती, सीधी धातु ही गर्म होती है जिसको हम पिघालना चाहते हैं। क्योंकि यह प्रेरण के सिद्धांत पर काम कर रही है इसलिए इसको इंडक्शन फर्नेस बोलते हैं। फर्नेस में यहाँ आप ये धातु पिघली अवस्था में देख रहे हैं, लाल आपको दिखाई दे रही है। यह जो धातु आप देख रहे हैं यह चांदी है। अब आप देखेंगे ये इंडक्शन फर्नेस की कॉयल है। कॉयल जो है एक्चुअल में कुंडली का काम तो कर ही रही है, साथ ही साथ इसमें एक पाइप की आकृति भी है, पाइप के रूप में है। इसमें से ठंडा पानी प्रवाहित होता है। इसके कारण ठंडे पानी से यह कुंडली खुद तो ठंडी रहती है और इलेक्ट्रॉनिक परिपथ तक भी गर्मी नहीं जाती। यह कुंडली के बैक साइड मतलब पैनल का कनेक्शन है। आप यहाँ देखेंगे कुंडली के दोनों पाइप या दोनों सिरे टर्मिनल अंदर यहाँ आ रहे हैं और यह जो है एक ट्रांसफार्मर में एक सिंगल टर्न मतलब ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी का सिंगल टर्न है जो अपना परिपथ पूरा कर रहा है इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के माध्यम से। ट्रांसफार्मर की प्राइमरी जो है वो यहाँ 3 फेज में आपको दिखाई दे रही है। यह इसका कंट्रोल सर्किट है। इसमें यहाँ पावर डिवाइस डॉटेड लाइन में आप देख पा रहे हैं। दूसरी पावर डिवाइस डॉटेड लाइन में यहाँ पर है। 3 टर्मिनल की डिवाइस है, माइनस प्लस, और यह इसका कलेक्टर एमीटर है। यह डिवाइस यहाँ ये सफ़ेद सफ़ेद चमकता हुआ एल्युमिनियम का हीट सिंक दिखाई दे रहा है, इस पर फिट कर दी जाती है जो इसकी गर्मी को सोख लेते हैं। इसके अलावा इस हीट सिंक में से भी ठंडा पानी प्रवाहित किया जाता है। ठंडा पानी प्रवाहित होने के लिए इसमें आप ऊपर से काला पाइप आ रहा है, नीचे से नीला पाइप जाता हुआ देख पा रहे हैं। करंट को नापने के लिए यहाँ सीटी लगी हुई है। यह एक दूसरी तरह की इंडक्शन फर्नेस का पैनल है। इस पैनल में आप देखेंगे बाईं तरफ यहाँ सेमीकंडक्टर फ्यूज लगे हुए हैं 3 फेज के लिए। नीचे इंडक्टर रखा हुआ है। यह वाटर कूल्ड कैपेसिटर है। 6 कैपेसिटर पैरेलल में जुड़े हुए हैं। यहाँ पर SCR और डायोड लगे हुए हैं जो भी वाटर कूल्ड होते हैं। इंसुलेटेड है। ऊपर कंट्रोल कार्ड लगा हुआ है। इस कंट्रोल कार्ड को PLC से कमांड आती है। यह कैपेसिटर की स्पेसिफिकेशन यहाँ बताइए। 6 कैपेसिटर है। 200 माइक्रोफैरड का कैपेसिटर जो है एक है। दूसरी तरह का एक वाटर कूल्ड कैपेसिटर है। यह ख़त्म हो चुका है, डेस्ट्रॉयड कंडीशन में है। इसमें आप यहाँ देखेंगे काले रंग का जो है इलेक्ट्रिकल पाथ बन गया है और डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इसकी ख़त्म हो गई। इंसुलेशन यहाँ से ख़राब हो गया है। यहाँ काला काला आपको दिखाई दे रहा है। यह कैपेसिटर बाहर
धातु की परत है इसमें, और सेंटर में भी एक धातु का इलेक्ट्रोड लटका हुआ रहता है। बीच में इसमें पानी ठंडा पानी चलता है। बेलन की आकृति में यह है कैपेसिटर है वाटर कूल्ड। बाईं तरफ का डिवाइस जो है वो 2 टर्मिनल का डिवाइस है, डायोड है, और दाहिनी तरफ 3 टर्मिनल का डिवाइस है, SCR। तीसरा टर्मिनल आप यहाँ छोटा वाला देख सकते हैं जिसको गेट कहते हैं। इस डिवाइस की डायमेंशन को समझने के लिए आप मेरे अंगुली और अंगूठे को देखेंगे तो आपको इसकी थिकनेस का पता लगेगा। खुली अवस्था में बताया हुआ है ये आंतरिक बनावट है इसकी। ये यहाँ से ख़राब हो चुका है, ब्रेकडाउन हो गया, आर्किंग साइन आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, इसलिए इसको तोड़ दिया गया था। फिट इस जगह इसको लगाया जाता है, और यह भी ठंडा रहता है, हीट सिंक में से अब ठंडा पानी चलता है। यह PLC के कनेक्शन की जगह है, यहाँ पर विभिन्न तरह के कनेक्शन आते हैं, जैसे इनपुट, आउटपुट, थर्मोकपल के कनेक्शन, रिले के कनेक्शन, इंडिकेटर के कनेक्शन इत्यादि। जो पल्स आती है उस पल्स को ऑसिलोस्कोप पर मेजर किया गया है। इस तरह से जो है इंडक्शन फर्नेस के द्वारा जो है ऊर्जा की बचत होती है। कम समय में धातु को पिघलाया जाता है और पूरी ऊर्जा सीधे ही धातु में उत्पन्न होती है। उस धातु की गर्मी के कारण आपका फर्नेस गर्म होगा, अन्यथा फर्नेस ठंडा ही रहता है।